हेलो फ्रेंड्स, ये रेन फॉरेस्ट के पास में ही एक छोटा सा लेक है। लेक अभी तो गर्मी का दिन है, पानी सूखा हुआ है। आइए आपको दिखाता हूँ। गर्मी बहुत है। 1 बजे दोपहर में हम लोग आए हैं इधर समुंदर ये लेक देखने। पानी का थोड़ा सा तालाब है। तो ये देखिए, ये पानी का जहाँ एकदम सूखा है वहाँ पे पानी बहुत काम का है। ये पास में ही है हमारा, रेन फॉरेस्ट के पास में। बहुत शानदार नज़ारा है। लेकिन तो ये बारिश के दिनों में यहाँ बहुत बढ़िया लगता होगा। बारिश पाने का ये ठंडे के दिन में, क्योंकि लॉकडाउन था तो हम लोग आ गए हैं और परिवार के साथ आइए। बहुत बढ़िया, काफ़ी अच्छा। देख रहे हैं पीछे लेक है, तो सूख गया है। बरसात में पूरा पानी भर गया रहता होगा, है ना। अब चले हम अपने होटल की तरफ। ये गाड़ी की तरफ, ये देखिए पहाड़ी। शानदार, बहुत गजब का नज़ारा, शानदार नज़ारा, बहुत बढ़िया। एक घोड़ा घास चर रहा है। आगे मैं अपनी गाड़ी की ओर चल दिया। धूप बहुत है, बर्दाश्त नहीं हो रहा है। ये जाड़े में, बरसात के दिन में आने के लिए बहुत बढ़िया है। सामने भी चाहो तो तीनों तो पहाड़ी पहाड़ी है। तो चलिए हम अपने रिसोर्ट की तरफ चलते हैं। धन्यवाद। चलिए हम लोग वापस अपने रेन फॉरेस्ट की तरफ। गाड़ी आ रही है। और बहुत शानदार नज़ारा है। घाटी सिंगल रोड है, देखिए आगे। देखिए ये शानदार नज़ारा, देखा तो भाई जरा। Have you ever met someone you could not get mad at? Have you ever been in love so deep there's no way out? I wish I could explain your eyes and how the sound of your voice gives me butterflies. How your smile makes my heart skip a beat. How every time I'm with you I feel so complete, so complete. You are the light when there is no sun. You are the rainbow when the rain is done. You are the wind that whistles my name. You are the love when the world's the same. You are the star that twinkles in the night. You are the moon that shines so bright. You are the wind that whistles my name. You are the love when the world's the same. नहीं तो प्रॉब्लम है, नौसिखुए लोगों के लिए नहीं है ये। यही है, बहुत अच्छा है। गाड़ी लेके आइए, अपनी गाड़ी रहे तो बहुत मज़ा है। ड्राइविंग कीजिए, एडवेंचर कीजिए। मुंबई की लाइफ तो ऐसे ही बहुत बिजी है। वीकेंड में आइए 2 दिन के लिए। और हम लोग पहुँच गए रेन फॉरेस्ट। रेन फॉरेस्ट के गेट पे हैं। ये एंट्रेंस है इसका, और ये अंदर का दृश्य। सामने लेफ्ट साइड, और ये पार्किंग एरिया है। ये सामने पूरा देख रहे हैं कॉटेज तीनों तरफ, चारों ओर
ये रिसेप्शन, ये बिल्डिंग, ये एंट्रेंस इसका कौन लग रहा है ना, दिस इज रिसेप्शन। ये वेटिंग एरिया अंदर का, तो पूरा वेटिंग एरिया। चले अब हम लोग जरा, शाम का समय हो गया है और जरा रेन फॉरेस्ट के चक्कर लगाने एक राउंड। बहुत बढ़िया है ये, आप देखिए। केवल यहाँ भी है कि मोबाइल का फ़ोन नहीं पकड़ रहा है, ये थोड़ा प्रॉब्लम है। वाईफाई की सुविधा है ना। तो चलिए हम जरा चाय पानी नाश्ता, 5 से 6 बजे का टाइमिंग है, चाय नाश्ता के लिए जा रहे हैं। और आज शनिवार का दिन है, शाम के 5:15 के करीब हो रही है। ये जहाँ प्लेइंग एरिया बच्चों के लिए, यहाँ देखिए हम लोग भी चले आगे। ये सब कॉटेज है छोटा छोटा, फैमिली के साथ रहने के लिए, है ना। ये चाय यहाँ कैसा चाय पता नहीं, उधर बाहर होगा, बाहर कहीं चलते हैं। अंदर भी है, देखो पहाड़ का क्या सीन, अलग अलग बहुत बड़े इलाके में है। ये स्विमिंग पूल, ये स्विमिंग पूल है। अच्छा यहीं पे आए थे ना चाय पीने, व्यवस्था चाय पीने आए हम लोग। ले आई ये कचौड़ी चाय, चाय पीने सब बाहर बाहर सब पी रहा है। ओके, ये अभी हम लोग आगे स्विमिंग पूल के पास बैठे हैं। स्विमिंग पूल की भी सुविधा है यहाँ पे, ये आप देख लीजिए। ये देखिए कुछ रात में डीजे का प्रोग्राम होने वाला है, तो डीजे की तैयारी चल रही है अभी। और लेकिन ठंडी के मौसम में यहाँ बहुत अच्छा लगता होगा। ठंडी के मौसम कहीं जगह है, बोलते 4 बजे शाम को ये हो जाता है, बादल छा जाते हैं पूरे चारों ओर। तो रेन फॉरेस्ट इगतपुरी का नज़ारा है, बढ़िया है, पैसा वसूल है। थोड़ा सा मोबाइल नेटवर्क का प्रॉब्लम है, नहीं तो बाकी सब ठीक ठाक है। नाश्ता, शाम का चाय, दोपहर का खाना, रात का डिनर, सब इंक्लूडेड है हमारे पैक में, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आइए परिवार के साथ और मज़ा लीजिए। लेकिन शाम हो गई है, चलिए आपको मैं इधर दिखाता हूँ। इधर कॉटेज सब है, आप इधर चक्कर लगाते हैं। देखिए ये रेन फॉरेस्ट इगतपुर, ये सारे कॉटेज सब अच्छा है। मौसम बहुत बढ़िया है, शाम का समय है, 6 बज रहे हैं। काफ़ी बढ़िया है, शांति है, सन्नाटा छाया हुआ है, पब्लिक है। कोरोना का असर दिख नहीं रहा है, लोग तो है यहाँ पे, कभी लोग हैं, ठीक है। एक छोटा मोटा कॉलोनी बसाए हुए है, जैसे ये देखिए, जैसे कॉलोनी होता है। ये रेन फॉरेस्ट का नेम प्लेट, और हम इधर से आए हैं अभी।
तो अच्छा है। लीजिए उसमें का चेकिंग भी हो रहा है, टेस्ट वीडियो में दीजिए। उसमें पॉकेट से ले रहा हूँ और उसमें पॉकेट 2 परफॉर्मेंस इसका अच्छा है। और बहुत बढ़िया। वो देखिए अपना होटल तो इधर है, लेकिन ये हो गया बात। अब चलो पानी वापस क्या करें, रूम में जाके रूम में तो नहीं, कहाँ जाएंगे? हो गया बात। बाहर चले, कुछ है क्या बाहर? बाहर कुछ नहीं, खेत है ये पूरा। इधर चलिए, क्या है देखते हैं। इधर जो वही रोड है जो जैसे लोग आए थे। चलिए लगाते हैं चक्कर। काफ़ी बढ़िया बढ़िया मेंटेन किया है। तीनों तो पहाड़ है। रेन फॉरेस्ट इगतपुरी रिसोर्ट, रेन फॉरेस्ट क्या बोलते हैं इसको, रिसोर्ट एंड स्पा। रिसोर्ट एंड स्पा है ना ये इगतपुरी। तो बढ़िया है, आप रिकमेंडेड है। आ सकते हैं हम लोग यहाँ परिवार के साथ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बहुत सुंदर। हाँ ये स्पा है, स्पा का बोर्ड तो लगाया है। देखो ना, लग रहा है किसी कॉलोनी में घूम रहे हैं ना। ये था ना, इधर से निकलते थे ना। चलो उस पर। इधर भी छोटा सा ग्राउंड है साइड में। ये बहुत बढ़िया छज्जा जैसा लगाए हुए, देखने में बहुत खूबसूरत लग रहा है। गोल्डन कलर का दोनों तरफ पेड़। ये पता नहीं क्या है, ये हॉल जैसा, इसमें कुछ पार्टी उटी होता होगा। शादी का मंडप है। यहाँ भी शादी का मंडप। आगे अच्छा है। 120 किलोमीटर था ना वहाँ से। ये फिर आ गए हम लोग स्विमिंग पूल के पास, है ना। ये स्विमिंग पूल के पास आ गए। ये देखिए सामने स्विमिंग पूल। और अभी ये लाइट जल गया है, अच्छा लग रहा है ना। ये लाइट जल गया है, सड़क का लाइट। तो पानी बोतल मिलेगा उसके पास ना। प्यास लगा है। चल प्यास लगी है, प्यास लगी है। पानी का बोतल देखने जा रहे हैं। प्यास लगा है जोर से, गर्मी का दिन है तो प्यास लग गया है। लाइट जल गया है। ये रात के समय देखिए डीजीआई उसमो का मैं टेस्ट कर रहे हूँ। ये बहुत बढ़िया। अभी रात में यहाँ का ठंडी ठंडी हवा चल रही है और बहुत बढ़िया मौसम एकदम शानदार। देख रहे हैं, बहुत बढ़िया। आ रहा है, चेहरा भी दिख रहा होगा, नाइट विजन अच्छा है। ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं और बढ़िया, बहुत अच्छा लग रहा है हम लोग को। रात के भी 8:15 बजे है ना। कैसा लगा? अच्छा लगा। हाँ अच्छा लगा।
बढ़िया है ना ये। बहुत अच्छा। ये हम लोग चलिए इधर से। सब अपना अपना देखो, हमारे पास भी है। चले हम लोग इधर से ही ना, बार बार भूल जा रही रास्ता। कुछ नहीं है। ये देखिए, पकड़ो हमारे यार, धीरे चलो, धीरे चलो। बहुत बढ़िया, अच्छा दिख रहा है। धीरे चलो मैं बाइक बहुत बढ़िया। ये साउंड क्वालिटी भी अच्छा है इसका, और ये यहाँ का माहौल शानदार। ये रेस्टोरेंट है यहाँ, वेज रेस्टोरेंट सर, वेज रेस्टोरेंट है। और ये डीजे चल रहा है ये इसमें, हाँ। माहौल अच्छा है, बहुत खूबसूरत। थक गया मैं, नहीं ठीक है। 8:30 बज गया है। अच्छा एक्सरसाइज हो जाएगा आदमी को, है ना? हाँ, क्या बोलिए? ये क्या तरीका है? क्या लगाइए। जूता? हाँ। नहीं, जूता तो यहाँ बैठते हैं।